की बीवी है, घर जाके सोता कैसे है यार मेरे भाई तू? ये बहुत सूट चैन से पहन के सोता हूं डिक एजाज डिक खान। डिक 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 करते रहता है मेरे भाई, थोड़ा अच्छा रहे यार। अच्छा, मौलाना साहब ने क्यों मस्जिद के अंदर बैठे रहने के लिए कहा मुसलमानों को, जबकि अल्लाह तो कहता है कि जब इस तरह के क्राइसिस हो तो आप किसी से ना मिलो। और भाई यार तुझसे बहस करना बेकार है मेरे भाई, क्या है ना, तुमको सिर्फ यही बात आती है। एक बात बता, एक सवाल का जवाब दे दे आज लाइव में, तूने मजदूरों पे कोई लाइव किया जो बेचारे घर नहीं पहुंच पा दिखा रहे? दूंगा, भेजूंगा आज व्हाट्सएप मैंने- आपको, व्हाट्सएप आज भेजूंगा। मैंने 80 मेरे सवाल मजदूरों का को, जवाब दीजिए एजाज 80 खान, मजदूरों को सवाल मैंने का घर जवाब नहीं दे पहुंचाया रहे हो। और अभी शो चलेगा 5000 10 फैमिली बजे। को राशन भिजवाया मेरे अल्लाह ने। मेरे अल्लाह ने मुझसे ये काम लिया। अच्छा। और तारीख फतेह से क्या लिया और तुझसे क्या लिया? ठीक है। अरे मेरे भाई मत कर, क्या हो देश गया? में ऐसे ही महामारी अरे चल मेरे रही है। सवाल का ये जवाब तो दे दो, इजाजत मौलाना कर रही साहब है। ने अपना राष्ट्रद्रोह काम मत का कर। काम किया या नहीं? अरे वो हाँ या सरकार ना? कोर्ट डिसाइड करेगी, कोर्ट डिसाइड करेगी। तू कौन है? तू कौन है? मैं कोई ये नहीं हूं, मैं कोर्ट को decide पत्रकार हूं, करने दो, सवाल ये पूछना कौन है मेरी तारीख आदत है। फतेह? पहले ये तो बता दो मौलाना साहब संविधान ने अच्छा decide किया या करेगा। बुरा किया? एजाज खान, छुट भई है बम्बई के। अबे मैं कौन होता हूँ, तू बम्बई कौन के होता है ये छुट डिसाइड करने वाला? मैं देश का एक संविधान जिम्मेदार decide नागरिक और करेगा। पत्रकार हूं, जो संविधान देश के decide खिलाफ करेगा। काम करेगा उसके खिलाफ बोलूंगा, ये मेरा हक है, ये मेरा अरे तो कानूनी सारी अधिकार चीजों है। के खिलाफ बोल, सारी चीजों के खिलाफ बोल। सिर्फ हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान। अरे चौरसिया सुधर जा, तुम्हारा सुधर जा। काम ही है एजाज खान। अरे तू भी सुधर जा, सुअर की अरे शक्ल के। क्यों? अरे ना ना सुधर जा। एजाज एजाज दाऊद मुझे इब्राहिम मैं को-